हेलो, मैं डॉक्टर LK मिश्रा, होम्योपैथिक फिजिशियन। आज हम एक नए वीडियो में कुछ अपना अनुभव शेयर करना चाहते हैं। आज के दौर में अभी फ़िलहाल जो बदलते मौसम के कारण जो सर्दी खांसी हो रही है, इसमें बहुत सारे कारण हैं। पहला कारण जो ठंड से गरम से ठंड हो जाता है, उसमें सडन टेम्परेचर जो चेंज होती है उससे प्रॉब्लम होती है। और बाकी जो लोग एलर्जिक हैं वो धूल से, धुआं से इस मौसम में वो सेंसिटिव हो जाते हैं और इस चलते सर्दी खांसी बुखार मतलब नाक से पानी आना ये सब होता है। इस बदलते मौसम में हम लोगों का जो होम्योपैथिक जो इलाज है वो कुछ मेडिसिन आती है जिससे हम ठीक कर सकते हैं। जैसे पहला मेडिसिन आता है एकोनाइट। इसका काम है जो अचानक जब किसी को सर्दी हो जाती है, नाक से पानी आना शुरू हो जाता है, सर दर्द होना शुरू हो जाता है, भूख नहीं लगती है और अचानक होना बुखार हो जाता है, प्यास ज़्यादा लगती है, एक बार में बहुत सारा पानी पीता है और प्यास इसकी बुझती नहीं है, ऐसे कंडीशन में हम एकोनाइट का यूज़ करें। फिर दूसरी मेडिसिन आती है एलियम सेपा। जो एलियम सेपा में है क्या, जो मतलब रनिंग नोज जो है, नाक से पानी अनवरत बहता रहता है, आँख से भी बहता है, लेकिन नाक का जो पानी है उससे जलन होती है नाक में, इसमें प्यास नहीं होती है और प्याज खाने की ज़्यादा इच्छा होती है। तीसरा मेडिसिन है यूफ्रेशिया। जो ये यूफ्रेशिया जो मेडिसिन है, इसमें है क्या, इसमें नाक से और आँख से दोनों से पानी निकलता है, लेकिन आँख में जलन होती है, नाक में कुछ नहीं होता है और साथ में सर दर्द होता है, ऐसे लगता है जैसे धुआं से आँख भर गया हो। तो और इसके बाद दूसरा मेडिसिन है आर्सेनिक आयोड। इस आर्सेनिक आयोड में भी क्या होता है, रनिंग नोज, स्नीजिंग फ्रीक्वेंट, मतलब ज़्यादा छींक आने लगती है, बुखार हो जाता है और अचानक ही जो है दिन और रात कभी भी बढ़ता है। उसके बाद मेडिसिन आती है ब्राइनिया। एक हम लोग के पैथी में ऐसे कहा गया है कि जब ठंड से गर्म की ओर जाता है तो ब्राइनिया बहुत ज़्यादा इफेक्टिव होता है। इसमें प्यास ज़्यादा रहती है, ड्राइनेस ऑफ माउथ होता है, पूरा बॉडी में दर्द होता है और बुखार होती है। इसका बुखार और खांसी स्पेशली रात में बढ़ जाता है। इसके बाद आता है बेलाडोना। बेलाडोना स्पेशली इसका जो खांसी होता है वो रात में बढ़ जाती है, सूखा खांसी होता है, पेशेंट को यहाँ तक कि उठने पर मजबूर कर देता है। सोया हुआ जो पेशेंट होता है वो उठ करके बैठ जाता है और सर दर्द ज़्यादा होती है, ऐसा लगता है जो सर दर्द फट गया और किसी चीज़ से बांधने से इसको आराम मिलता है। उसके बाद आता है एक रस्टॉक्स। ऐसी मेडिसिन है जो इसमें जो भी कंप्लेन है वो रात में बढ़ जाता है और रेस्टलेसनेस होती है ज़्यादा, फिजिकल जो रेस्टलेसनेस, पेशेंट एक जगह नहीं रह पाता है, बेचैनी लगती है, प्यास नहीं रहती है इसमें। इसके बाद आता है हायोसेमस। इसमें जो खांसी होती है वो अनप्रॉफिटेबल कफ होता है, मतलब कुछ निकलता नहीं है, स्पेशली रात में सोने के समय बढ़ता है और पेशेंट परेशान हो जाता है। उसके बाद बहुत सारी और मेडिसिन हैं जो दिया जा सकता है, जैसे स्टिक्टा है, रूमेक्स है, इपेरमफॉस है, काली म्यूर है, बहुत सारी दवाइयाँ हम दे सकते हैं और इतनी दवाइयाँ हैं, लेकिन ये सब दवाइयाँ बिना चिकित्सक के सलाह से नहीं करना चाहिए। धन्यवाद। हाँ, इस तरह के होम्योपैथिक मेडिसिन की जानकारी के लिए और बीमारियों के इलाज के लिए यदि आप जानना चाहते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें।